वालेकुम रहमतुल्लाह। ये जी आजकल खुश्क सर्दी की वजह से नज़ला ज़ुकाम और बुख़ार वगैरह का सीज़न चल रहा है, तो ये आप इस्तेमाल करें लिफ्लॉक्स 250 mg। और एक ये टैबलेट है एरोजैसिक, आरजैसिक भी इसे कह देते हैं ये, और रेजिक्स ये साथ इस्तेमाल करें। और इन सब के साथ सिरोलिन सिरप जो है वो इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ये ख़ुराक इस्तेमाल करने से अफाका होगा।